दोस्तों क्या होगा जब एक थार और एक ट्रैक्टर के बीच टग ऑफ वॉर होगा। दोनों ही कार मजबूती के मामले में जबरदस्त हैं। एक तरफ है थार तो दूसरी तरफ है ट्रैक्टर। आपको क्या लगता है इन दोनों में से कौन जीतेगा? तो दोस्तों हम आपको पहले ही बता दें कि इस थार के अंदर जो इंजन है वो 2000 सीसी की है और इस ट्रैक्टर के अंदर जो इंजन है वो 2400 सीसी की है। एक ट्रैक्टर का मुकाबला करना थार के लिए काफी मुश्किल साबित हो सकता है क्योंकि ट्रैक्टर के अंदर जो टायर्स होते हैं उसमें काफी अच्छे ग्रिप्स होते हैं। तो चलिए दोनों गाड़ी के पीछे रस्सी बांधकर शुरू करते हैं टग ऑफ वॉर। तो ये देखिए, ये क्या, हमें तो यहाँ पर कुछ और ही देखने को मिल रहा है। इस ट्रैक्टर के ऊपर थार भारी पड़ रहा है। इस बड़े से ट्रैक्टर को थार ने काफी आसानी से अपनी तरफ खींच लिया है। तो इस गेम का विनर भी थार ही होता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा।